अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि जानते हैं मैं आपका दोस्त मुबशिर। मैं आज आपके लिए एक बहुत ही कमाल वीडियो लेके आया हूँ, जिसके अंदर मैं आपको आज रिव्यू करवाऊँगा 2021 मॉडल 70। जो भाई मेरे चैनल पे नहीं हुआ है, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन पे हल्का सा पुश कर दें, जो कि तमाम आने वाली वीडियो मेरी आप भाइयों तक आ सके। और जो भाई मेरे वीडियो देखते हैं वो मुझे कमेंट्स में कह लें कि रब्ता कर सकते हैं और प्राइस वगैरह भी पूछ सकते हैं और शो का भी पूछ सकते हैं। आज मैं आपको दिखाऊंगा 2021 मॉडल 70, जो पिछले मंथ की है और प्लेट 4 है, अभी उसे नंबर नहीं लगा हुआ। जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि 2021 मॉडल 70 जो मैं आपको बता रहा था पिछले मंथ की है, अभी फ्लैट है, इसे नंबर नहीं लगा हुआ, कुछ किलोमीटर चली है। ये देखें, ये वो बाइक है। ये देखें, अभी इंजन की चिट भी लगी हुई है, ब्लैक कलर में है, टोटल ही जेन्युइन है, कोई स्क्रैच वगैरह नहीं है गाड़ी पे, बिल्कुल नहीं हुआ है। जिस भाई ने कह लें कि फ्लाइट 4 लेनी हो और ये ले सकता है। ये फाइनल आपको 70,000 रुपये में मिल जाएगी। इस टाइम जो गाड़ी का रेट चल रहा है न्यू कंपनी, वो 83,500 चल रहा है। ये देखें, 200 कुछ किलोमीटर चली हुई है, टोटली ओके है। ये देखें, जेन्युइन टकेटा पे हैं, कोई भी स्क्रैच वगैरह नहीं है। ये देखें इंजन, ये देखें, ये इंजन देखें, ये देखें प्राइस वॉश करने से उतर गई है। टोटली न्यू गाड़ी है, जेन्युइन चली हुई है, 222 किलोमीटर। जिस भाई को फ्लाइट चाहिए हो वो ये ले सकता है। इसे अभी नंबर भी लगना है, ओपन रसीदें हैं, जो भाई लेगा उसके नाम की रसीद भी कट जाएगी और नंबर भी लग जाएगा। टोटल जेन्युइन गाड़ी है, 2021 मॉडल मियाँ ब्रदर से निकली हुई है। ये देखिए,